बॉर्डर है हमारा असम का और त्रिपुरा का ये बॉर्डर पे बहुत दिक्कत है आज से नहीं है काफ़ी मतलब सालों से है इस जगह पर हाँ ऑल ओवर इंडिया में जब से बीजेपी की सरकार आई है तो सब जगह पे स्कैनर की फैसिलिटी है और मतलब जो बॉर्डर है ज़्यादातर तो बंद हो गई है खाली इसी बॉर्डर पे यही दिक्कत है और ड्राइवरों के लिए यहाँ पे कोई भी फैसिलिटी नहीं है आप देख सकते हैं ना तो कोई बाथरूम है ना तो खाने पीने का है और चार किलोमीटर तक यहाँ लाइन लगी है पिछले पाँच छः दिनों से जितने ड्राइवर हैं सब परेशान हैं किसी के पास राशन नहीं है किसी के पास कुछ कुछ नहीं है और जाम बिल्कुल लगा हुआ है बिल्कुल इन्होंने सारा कुछ बंद करके रखा है एक गाड़ी दो गाड़ी मुश्किल से तीन चार घंटे में छोड़ते हैं और पूरे दिन में पाँच से छः गाड़ी छोड़ते हैं लेटरिन जाने के लिए और आप यहाँ की फैसिलिटी देखेंगे सेल टैक्स वालों की लेटरिन का देखो पानी की व्यवस्था देखो किसी तरह से भी कोई ड्राइवर को एक कुत्ते की तरह ट्रीट किया जाता है यहाँ पे देखो हम तो एक आर्मी मैन से ज़्यादा भी 24 घंटे काम करते हैं डे नाइट चलते हैं सिर्फ किसके लिए के लोगों के लिए आम जनता के लिए और आज देखो कि आम जनता भी हमारे साथ नहीं है कि इवन कि ये बोलते हैं कि भाई आपने रोड क्यों बंद किया है हम मरने के कगार पे हैं जब आगे ही मरना है पीछे मरना है इससे अच्छा था हम आज ही मर जाए हमारी गवर्नमेंट से यही विनती है कि भाई कम से कम यहाँ पे ऐसी फैसिलिटी होनी चाहिए एक स्कैनर होना चाहिए एक प्रोसीजर के हिसाब से दिन में गाड़ियाँ निकलनी चाहिए दोनों साइड से आसाम साइड से त्रिपुरा साइड से दोनों साइड से आप देखो कि ये समस्या स्कैनर एक छोटा सा मसला है और कई बार ये समस्या हम गवर्नमेंट तक पहुंचा चुके हैं कितना दिन से रुका है अभी हमें कम से कम छः सात दिन हो गए हमें खाली और मुश्किल से हम अभी अभी भी एक किलोमीटर हमारी गाड़ी पीछे है ठीक है अभी देखिए आप हमारी नब्बे नब्बे हज़ार की किस्तें हैं रुपया एक आम इंसान गाड़ी डाल के कहाँ से भरेगा कितना गाड़ी होगा अभी तो मेरे ख्याल से अभी तो मेरे में अभी नेट সোসি উপর উপর গাড়ি হবা খালি এক সাইড সে दुसरी সাইড কা আপ দেখলো কত 14 1500 গাড়ি মিক্স এ লোকাল কো আজকে সাত দিন আট দিন এই জামের মধ্যে আছে না লেটট্রিন ব্যবস্থা আছে না বাথরুম ব্যবস্থা আছে না কোন জলের ব্যবস্থা আছে না কোন সচলা আছে এদিকে লেটট্রিন যদি আমরা কোন জঙ্গলে যায় মানুষে আমরা দূর দূর করিয়া গালা gali করে তাইলে এই লাগে বলে আমরা স্ক্যানার দাবি আছিল স্ক্যানার লাগাও তাইলে গাড়ি চেক করো তুরন গাড়ি জায়গা আমরা দীর্ঘ অনেক দিন ধরে আমরা এই দাবিটা করতেছি মানে স্ক্যানার মেশিনের লাগে স্ক্যানার মেশিন তারা দিতে রাজি নাই আর অতদিন ধরে আজকে আমরা সাত দিন আট দিন ধরে না খায়া না ঘুমাইয়া এরকম জামে একদিনে একটা গাড়িও পর্যন্ত যায় না একটা কি দুইটা গাড়ি ডেলি পার ডে খালি একটা দুইটা গাড়ি চেকিং করে চেকিং করার পরে আর গাড়ি ইয়ে করে আর সব ড্রাইভারে করে না আর তার লাগে একজনে যদি দুষ করে তার লাগে কিন্তু আমরা সব কি তা আমরা এখন এই দেখ সিল্ডেক্সের সিল্ডেক্সের এখানে আসাম ত্রিপুরা এখন আমরা মান স্কেনার মেচিন চাই সরকারের কাছে আমরা দাবি আমরা প্রশাসনে আমরা যেমন দেখে আমরা এই দুঃখ দুর্দশা হল এখন পুলিশ আইসে আইএসএ কইতাসি অতদিন ধরে আমরা দেখো আজকে ঘরের থেকে বাইরে আসি আজকে ছয় সাত দিন সাতদিন ধরে কন্টিনিউ আমরা এই না চান না খানি না ঘুম না কোনো ব্যবস্থা খানির ব্যবস্থা না জলের ব্যবস্থা না কোনো সুচলের ব্যবস্থা এখানে অনেক গাড়ি ডিজেল চুরি হয়েছে ব্যাটারি চুরি হয়েছে কোনো এটার প্রশাসনের কোনো এটা কইলেও তারা জানে না তারা টায়ার চুরি হইতেছে আজকে সাত দিন হয়েছে কেমন গাড়ি আছে কমসে কম চারশো থেকে পাঁচশো গাড়ি আছে